हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार। आज मैं आपकी सेवा में सूखी खांसी का एक नुस्खा लेकर हाजिर हुआ हूँ। सूखी खांसी जिससे हमारे भाई बहन दोस्त बहुत परेशान हैं और एलोपैथिक यानी अंग्रेजी दवाइयाँ खा खा कर तंग आ चुके हैं। खांसी है कि ठीक होने का नाम नहीं लेती है। आप साल से 6 महीने से खांसी की दवाइयाँ खा रहे हैं, टीबी का टेस्ट करा रहे हैं, टीबी का टेस्ट भी नेगेटिव आता है, टीबी भी नहीं है और खांसी है कि ठीक होने का नाम नहीं लेती है। ऐसी खांसी के लिए मैंने एक नुस्खा तैयार किया है और इस नुस्खे को मैं तकरीबन 10 साल से अपने पेशेंट यानी मरीजों को दे रहा हूँ और इंशाअल्लाह 100% रिजल्ट है। सूखी खांसी इससे बिल्कुल ठीक हो जाती है। नुस्खा कुछ इस प्रकार से है। आप एक कॉपी और पेन लें और नुस्खा नोट करें। 25 ग्राम गिरी बादाम, 25 ग्राम पीपल, 25 ग्राम काकड़ सिंगी, 25 ग्राम जायफल, 25 ग्राम मुलेठी और 25 ग्राम कोक्करमूल। इन सभी चीज़ों को लेकर हम दस्ते में कूटकर और मिक्सी में इसका पाउडर बनाकर यानी बिल्कुल बारीक सफ़ू बनाकर एक कांच या प्लास्टिक के डिब्बे में रख लें और 10 से 5 ग्राम तक सुबह शाम गर्म पानी से खाएं। इंशाअल्लाह आपकी सूखी खांसी एक नुस्खा खाने से अलविदा कह जाएगी, बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और अब आप भाइयों से मेरी रिक्वेस्ट है, गुजारिश है, अपील है कि मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। धन्यवाद। खुदा हाफिज।